चोर आज गाड़ियों की चोरी कर कर ले जा रहा है। हमें बताना है कौन सी गाड़ी चोरी की है। चलो आओ देखते हैं। ये वाली कार चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। आखिर में इस गाड़ी का तो कुछ उम्र बन गया।